ये मैं पहाड़ के ऊपर आया हूँ, उसका नाम है मेस्मेट ट्रेल। अब मैं नीचे जा रहा हूँ क्योंकि मैं ऊपर आया तो मुझे लगा कि मुझे सांस चढ़ जाएगी, तो इसलिए मैं ठीक से बोल नहीं पाऊँगा, तो मैं नीचे जा रहा हूँ। आपको दिखाऊंगा नीचे नीचे अभी यहाँ का व्यू दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर एक छोटा सा हट है, अगर आप आराम करना चाहें तो आराम कर सकते हैं। Follow deer running away. It's my second follow deer है, ये मेरा दूसरा follow deer था। I'm gonna stop and I'm gonna go slowly. All right, I'll update you guys soon. Bye. अब मैं वापस जा रहा हूँ नीचे, तो मुझे बीच में deer दिख गया था तो मैं थोड़ा रुक गया यहाँ पर। तभी मैं दोबारा पहाड़ के नीचे जा रहा हूँ। ये पूरा ट्रैक है। काफ़ी शांत है, इस समय कोई भी नहीं है और आप इंसेक्ट्स की आवाज़ सुन सकते हैं। कितनी हैरानी की बात है कि मुझे कैंगरू के साथ में दिखे। कैंगरूज तो बहुत कॉमन है यहाँ पर। अब मैं फ्रंट ऑन व्यू दिखाता हूँ, आप मुझे देख सकते हैं। अब शाम हो गई, यहाँ पर 7:30 हो रहे हैं और थोड़ा ठंडी भी बढ़ रही है। मैं ज़्यादातर फ्रंट कैमरा ऑन करता हूँ दिखाने के लिए कि क्या आसपास है, और मुझे अपना आपको कोई दिखाने का इतना शौक नहीं है। देखिए पीछे पूरा पहाड़, फॉरेस्ट ऐसा है पीछे से। सॉरी, मैंने नया गिम्बल लिया तो मैं भी यूज़ तो नहीं हूँ। और अब यहाँ पहुँच गया हूँ मैं, अब यहाँ से जाऊँगा नीचे। इतना मैं श्योर हूँ कि मैं खोया नहीं हूँ। शाम भी हो रही है तो ये पार्क को 8 बजे तक बंद कर देते हैं ये लोग, तो मुझे नीचे पहुँचना अभी मेरे पास 15-20 मिनट ही हैं। यहाँ तो ईज़िली पहुँच जाऊँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए ये घास भी कैंगरू खाते हैं। ये अभी तो लश ग्रीन है लेकिन ये ड्राई हो जाती है, जैसे इंडिया में होती नहीं है कॉर्बेट में एलिफेंट ग्रास, टाइगर ग्रास, ये कैंगरू ग्रास है। चलते हैं आगे और मैं पहुंच गया हूँ जहाँ से मैं अंदर घुसा था ऊपर। ये है क्रिस्टल ब्रुक पिकनिक ग्राउंड। देखिए यहाँ से आता मैं वापस नीचे। कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके, और मैं बस बाहर निकल गया हूँ। मैं जाने ही वाला हूँ यहाँ से, मैं बाहर निकल गया हूँ, मैं यहाँ से जाने वाला हूँ बस। शाम हो गई है, मुझको यहाँ से मेरी कार दिख रही है और मेरे आगे एक हमारा हुआ कैंगरू है। यहाँ से तो मैं आपको पास से दिखाऊंगा नहीं ऑब्वियसली, तो मैं कट करता हूँ अभी। Follow deer. I'll zoom on them. Right here in Cardinia Reservoir Park. We got kangaroos, black wallabies, fallow deer, echidnas. All the deer is not native, but it's been there for centuries. There's one here as well.
please like, share and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. All the best.